Waqas, Sujaan and Waqas. Yeah, this game is called sound effects. इसमें करना ये दिस को आगे नंबर आपने उस साइड पे खड़े होना है, ये माइक लेके और आपको मैं और माइक दूंगा अभी आपने आप जो है अकबर के साउंड इफेक्ट्स देंगे, क्योंकि जब भी वो कोई एक्शन करें तो साइलेंट एक्शन करेंगे, आपको उसको साउंड इफेक्ट देना है। जैसे अगर अकबर दरवाजा खोले तो आप कैसे साउंड देंगे? आपने साउंड इफेक्ट देने आंधी के लिए, ठीक है? तो अगर आंधी चीखते हैं तो आप कैसे साउंड इफेक्ट? बहुत फिट Alright, clearly, okay, the situation is, guys, Adi and Akbar, all the animals at the zoo are out of their cages. Adi, zoo में जो सारे जानवर हैं, वो अपने पिंजरों से बाहर आ चुके हैं। राइटी में समझा रहे हैं। और आप दोनों उनको काबू करने की कोशिश करें। ठीक है। अकबर, जू की बराती। मैं डर गया। अकबर, सारे जानवर पिंजरे से निकल गए। नहीं, तुमने वापस सारी चाबियां निकाल ली। अकबर, मैं क्या बात भी हो? क्या करता? कल मैं तुम्हें देख रहा था, तुम की चेन में से निकाल के यूं खा रहे थे, अजीब आवाजें भी निकाल रहे थे। वो मैंने आज बोला यार, सॉरी। ठीक है। बस ये कि अब सारे जानवर चले गए, अब हम कैसे उनको काबू करेंगे? वो शेर आ रहे। मुंह में बिल्ली क्यों रखी है भाई? बिल्ली के देखो क्या, बिल्ली मार दी शेर ने, हमें भी मार देगा। अकबर नहीं, अकबर मुझे अपनी गन निकालनी पड़ेगी, मुझे लगता है। अभी मैं गन निकालता हूँ। गन तो दे दी थी उसको सारी। मारो, मैं लाइट सेवर निकाल रहा हूँ, चेक करना आवाज कैसी आती है। फिलिप्स का लाइट सेवर है। अकबर तुम लाइट मारो, मैं गन लोड करता हूँ। ठीक है। ठीक है। अभी मैं गोली मारूंगा शेर के मुंह में, तुम गोली की आवाज सुनना जरा। ठीक है। अरे आप लोग तो नीचे जाए, हम मारेंगे हम। साले भाई पीछे खड़े हैं, कौन नहीं मारेंगे? हम हमारी बारी। अभी देख। आप भी मार ले। मैं लाइट सेवर से शेर का गला काट रहा हूँ, चेक करो। ओ छोटी बहन का लाइट सेवर अपना निकाल लेता हूँ। ये छोटी बहन का ये शेर को छोड़ो, शेर जो है ना प्यार कर लेते हैं। मुझे लगता है हम लोग मर जाएंगे। मैं बाइक स्टार्ट करता हूँ, यहाँ से निकलने की करते कुछ। ठीक है, ये भी ठीक है। ये कबूतर का एक अभी तुम आवाज सुनना। साइलेंसर में छुट्टियां पड़ी हुई। Hey, Joe, from McDonald's. Hey, Joe. Big hand for them.